क्या आपके मैकबुक में भी वीडियो या ऑडियो प्ले करते टाइम ऐसे पॉपिंग, बजिंग या क्रैकिंग साउंड आ रही है? चलो देखते हैं क्या कुछ चीजें फिक्स हुई हैं। सबसे पहले इसमें जुलाई 2026 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच अपडेट हो गया, जिससे आपकी फोन की सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी इंप्रूव हो जाएगी। तो ये फुल वीडियो देखने के बाद आपका ये इशू 100% फिक्स हो जाएगा। जस्ट स्टेप्स को फॉलो करना। सबसे पहले हमें ये कंफर्म करना है कि ये हार्डवेयर इशू है या सॉफ्टवेयर बग। तो इसके लिए सबसे पहले हम ये दो टेस्ट करेंगे। तो सबसे पहले अपने मैक से वायरलेस या वायर्ड ईयरफोन कनेक्ट करेंगे, फिर साउंड प्ले करेंगे। अगर ईयरफोन में सेम क्रैकिंग या बजिंग का साउंड सुनाई देता है तो ये 100% कंफर्म हो जाता है कि ये सॉफ्टवेयर इशू है। और अगर ईयरफोन में क्लियर साउंड आती है, कोई भी बजिंग या क्रैकिंग साउंड नहीं आता है, तो इससे ये कंफर्म हो जाएगा कि ये हार्डवेयर इशू है। और इस वीडियो में सॉफ्टवेयर इशू का ही सॉल्यूशन बताऊंगा। सेकेंड टेस्ट, ऑडियो MIDI सेटअप। स्पॉटलाइट सर्च से ऑडियो MIDI सेटअप ओपन करके फॉर्मेट को 48,000 हर्ट्ज से स्विच करके 44,000 हर्ट्ज पे सेट करना। देन साउंड को सुनना। अगर फिर भी क्लियर नहीं हुआ तो चलते हैं अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ। वैसे ये सेटिंग पे भी फिक्स हो सकता है। इन दोनों टेस्ट के बाद भी अगर फिक्स नहीं हुआ तो फाइनली ये स्टेप जरूर फॉलो करना, और इस पे मैं कहूंगा कि 110% फिक्स हो जाएगा। तो ये है फाइनली वर्चुअल ऑडियो ड्राइवर। ये ऑलरेडी प्री इंस्टॉल्ड होता है सभी मैक में, और इसका मेन काम ये होता है कि जब भी आप इंटरनल साउंड रिकॉर्ड करते हो स्क्रीन रिकॉर्डिंग में, उस टाइम पे ये हेल्प करता है आपके इंटरनल साउंड को रिकॉर्ड करने में। अगर ये नहीं रहे तो आपका साउंड रिकॉर्ड ही नहीं होगा। विदाउट इंटरनल साउंड ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर पाओगे, और यही दोषी है आपके मैक में ये इशू क्रिएट करने में। वर्चुअल ऑडियो ड्राइवर यही है असली कल्प्रिट। समटाइम्स ये होता है कि जब भी आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हो तो बैकग्राउंड में ड्राइवर से स्टे कर जाते हैं जो ऑडियो बफर करप्ट करते हैं। तो इसको हमें डिलीट करना पड़ेगा, तभी ये फिक्स होगा। तो पहले ही आप जान लो कि अगर आप इसे डिलीट कर दोगे तो आप फिर इंटरनल साउंड रिकॉर्ड नहीं कर पाओगे। वैसे आप फिर से इसको इंस्टॉल भी कर सकते हो। अब नेक्स्ट अपने मैक से कमांड प्लस शिफ्ट प्लस G एक साथ प्रेस करेंगे। अब यहाँ पे स्क्रीन पे लिखे टेक्स्ट को टाइप करके इसमें सर्च कर देना। सर्च करते ही यहाँ पे ब्लैक होल 2ch.driver मिलेगा। अब इसको आप सिंपली मूव टू ट्रेस कर देना, और इसके साथ ही एक और फोल्डर देखने को मिलता है, उसको बिल्कुल भी टच नहीं करना है। सिर्फ ब्लैक होल 2ch.driver को ही मूव टू ट्रेस करना है। अब नेक्स्ट हमें कमांड प्लस स्पेस प्रेस करके टर्मिनल सर्च करनी है। देन जो हमें फोल्डर सबसे पहले देखने को मिलता है उसको ओपन कर लेनी है। अब यहाँ पे हमें एक कमांड टाइप करना होगा जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। सिंपली ये टाइप करके एंटर करोगे तो ये पासवर्ड आपसे मांगेगा। अब आपको सिंपली पासवर्ड एंटर कर देना है। पासवर्ड वैसे टाइप करोगे तो शो बिल्कुल नहीं करता है, वो जस्ट टाइप होता रहेगा बैकग्राउंड में बट दिखेगा नहीं। अपना सही पासवर्ड टाइप करने के बाद सिंपली एंटर कर देना। अब जैसे ही कोर ऑडियो रीसेट होगा उसके बाद साउंड क्वालिटी एकदम से 100% क्लियर हो जाएगी, चाहे आप ईयरफोन में सुनो या फिर नॉर्मली स्पीकर से। क्या आपने कभी नोटिस किया है कि आईफोन के एप्लीकेशन के साइजेस ज्यादा MB के होते हैं कंपेयर टू एंड्रॉइड के एप्लीकेशन? एग्जांपल के लिए देख सकते हो कि इंस्टाग्राम आईफोन में कितना ज्यादा MB का है। और हाँ, फिर भी अगर थोड़े बहुत आ रहे हैं तो सिंपली आप अपने स्पीकर को भी क्लीन कर लेना। वैसे इससे 100% आई एम श्योर की फिक्स हो जाएगा। अगर आपका ये प्रॉब्लम फिक्स हो गया तो सिंपली एक थैंक यू लिख देना ताकि वीडियो चल जाए आगे। वैसे कि ये मैंने खुद टेस्ट किया है क्योंकि मुझे भी ये इशू फेस हुआ, तो ऐसे ही मैंने फिक्स किया। आपका भी 100% हो जाएगा। सो दोस्त, फिलहाल में इतना ही। उम्मीद है वो वीडियो अच्छी लगी होगी। जोर से वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए दोस्त, बाय बाय।